ताज्या दिवसांपूर्वी उल्हासनगर शहरात जय कुमार सचदेव याला पैशा तून रजनी रामसिंघानी आणि त्यांच्या मारहाण केल्याचा आरोप जय याने केला होता परंतु आता या प्रकरणाला नवीन वळण मिळालंय जय याने रजनी यांच्याकडून भाडे फ्लॅट घेऊन तो फ्लॅट परस्पर पगडी सिस्टम साडेतीन लाखांना दुसऱ्या महिलेच्या ताब्यात दिला सदर महिलेचे पैसे आणि ताबा मिळावा यासाठी रजनी हे पाठपुरावा करत होत्या परंतु जय यांनी पैसे हडप करण्यासाठी जाणून बुजून दवाखान्यात ऍडमिट होत आहे जय याचे सर्व आरोप खोटे आहेत रजनी यांनी असं सांगितलंय काय म्हणाल्या रजनी रामसिंग ऐकूयात ये कहेंगे जो हमारा फ्लॅट आहे इसमें कवर राम पैलेस में ग्राउंड फ्लोर में जी फाइव में हमारा फ्लैट था उसमें जय को आया हमारे घर पे बोला कि हमको चाबी चाहिए फ्लैट का हमने उनको दिया रिलेशन में फिर हमारे साथ हमको मम्मी मम्मी बोलता था बोला इसमें जाके हमको रहना है फिर उसमें जाके हम साल भर गए ही नहीं गए नहीं फिर थोड़े दिनों के बाद में हम जब वहां पहुंचे एक लेडीस रह रही थी है। उनको दो बेटिया है हमने पूछा बेटा आप कैसे ये फ्लैट में बोला जय ने लाख रुपया हमसे डिपॉजिट लिया है पगड़ी करके कि रेंट नहीं देना आप बैठे रहो मैंने बोला ये फ्लैट तो बेटा मेरा है आपने उनके पेपर पढ़े या देखे ऐसे कैसे दे दिए उसको साढ़े तीन लाख बोला हमको आंटी जी हमने तो उसको गोल्ड बेच के दिया है मैंने बोला आपके साथ ये काम हुआ है बेटा ठीक है हम जय को बुला रहे हैं हमने जय को बुलाया हमने बोला ये न्या के साथ एक लेडी के साथ ने आपने ये गलत काम कैसा किया है उसको साढ़े तीन लाख रुपए मान मर्यादा के साथ में लौटा दो तो उसने क्या बोला हम मम्मी जी लौटा देंगे थोड़े दिन में हमको सहयोग दो हम थोड़े दिन दस पांच दिन रुक गए रुकने के बाद में वो रोज फोन नहीं उठा रहा था वो बेचारी एक लेडीज इधर गई अपना जयराम लीला डॉक्टर कने गई तो उनने हमको फोन किया कि बहन इसको चार आठ दिन सहूलियत लेडीज कहा जाएगी इसको रहने दो हम मान गए फिर फिर दिन के बाद में पूरम भाई का भाई का वो लेडी वहां गई फिर उधर से फोन आया कि बहन इसको सहयोग दो फ्लैट के बारे में मैंने बोला ठीक है भाई दिया सबसे हमारा भाईचारा रिलेशन अच्छा है घर जैसा हमने दिया फिर चार आठ दिन गुजरने बाद में गोपी आशी जा उधर गई फिर वहां से फोन आया वो बोले रजनी बहन तो अपनी है हम उनको दो चार दिन का कोई बड़ी बात नहीं है देख फोन उठाना बंद किया तो हमने बोला बेटा बुला के मान मर्यादा के साथ में फिर जय एक ले, उसको लेडीज को लेडीज पहुंची उसके घर पे जो रह रही है साई पैलेस में जी फोर में रह रही है तो वो बेचारी डर गई तो जय को जय भाग गया जय ने सोचा साढ़े तीन लाख रुपया इससे चिटिंग करके लिया हूं अभी तो मैं फस गया हूं तीन दिन फोन बंद करके गुम हो गया गुम हो गया इधर उल्लास नगर में था पर छुपके रह रहा था जहां से जहां भी इनके माने जो भी है व्यवहार है ये सब इनका मार्केट में नाम बहुत बड़ा खराब है बाद में हमने सुना ये हम घर बैठे हमको ये मालूम नहीं था कि ये ऐसा बच्चा है मैं बोली जय आप अच्छा बच्चा है तो बेटा ये काम आपको नहीं करना चाहिए किसके साथ भी हम उनसे अभी कैसे हमारा पेपर हमारे रजनी राम के नाम पे ये फ्लेट ये फ्लेट आप देख सकते हो उलास नगर में हम कैसे विश्वास करें किसके ऊपर किसको हेल्प करें कैसे हेल्प करें हम लोग किसको भी कैसे हम हेल्प करें हमारा सबसे रिलेशन बहुत अच्छा है हमारा उल्लासनगर में नाम है कोई भी जाके इंक्वा करे पहले पूछे उसके बाद में हम पुलिस चौकी में बुलाया गया हम गए उनने भी हमको बहुत ये पेपर देख के सहयोग दिया जय को डाटा बोला प्रेम से क्यों भाई तूने ये चिटिंग क्यों किया है तो उनने बोला उन लोग ने बोलेंगे सच्चाई का सहयोग देंगे पुलिस भाई ने हमको बहुत बड़ा सहयोग दिया कि ये क्या काम है कि एक विज से आपने चिटिंग करके पैसे लेके आए हो पर इनके नाम से आप अर्जी लिखाने आए हो इधर ये सब जूठा हम नहीं बनाते हैं जूठा नहीं बनाते वो ग़बरा गये। ग़बरा गये तो वो वहां घबरा गए घबरा गए तो जूठा केस डाल के बोला अभी पैसा छोड़ाने के लिए साढ़े तीन लाख हमको देना नहीं पड़े पंद्रह लाख इनसे छोड़ाए हम आपके ऊपर उल्टे सुलटे केस करते रहेंगे बोलते रहेंगे भाई मारा पीटी का केस भरेंगे दूसरे केस भरेंगे तीसरे भरेंगे मैं बोला ये तुम्हारा काम है ये अच्छे बच्चों का काम रहता है क्या ये रिलेशन में ये काम रहता है क्या इसके बारे में जूठा बन के हॉस्पिटल में सो जाना ये तो गैर कानूनी काम है हॉस्पिटल में सो जाना कोई मार भी नहीं लगा है हम बॉम्बे के डॉक्टर मंगा सकती है पूरा पुरुप, पूरा पुरुप में रख सकती है बॉम्बे के डॉक्टर आएंगे उसका चेकअप होगा कि इसको मार कहाँ लगा है फिर उसको मालूम पड़ेगा कि रजनी कौन है जो सच्चाई है हम सच्चाई से बोलते हैं सच्चाई से चलते हैं हमारे नाम से कुछ भी हम किससे फ्राइड नहीं करते झूठा नहीं बोलते हैं न पुलिस न्यूज पे बोलेंगे कुछ भी हम झूठा नहीं बोलेंगे क्यों हमारे पास पूरी सच्चाई मिलेगी कभी भी कोई भी कोई इंक्वायरी कर सकता है साई पैलेस में चले जाए वहां इंक्वायरी लेडीज से करे कि आपको प्लेट किसका है और किसने बेचा है किसने डिपॉजिट पगड़ी लिया है ये सब झूठी बातें अच्छी है और हम किसको भी हेल्प करते हैं तो उसमें क्या खराब बात है अपना

साई पैलेस में सब पूरा जितना उल्लासनगर है पूरा इंक्वायरी हो जाए वहाँ एकदम कि कौन सच्चा है कौन झूठा है और जहाँ हमारा झूठ निकले तो हमारे ऊपर केस बनाए पुलिस कोई बात का हमको डर नहीं है से किस तरह से पुलिस प्रशासन से क्या मांग रहे हो किस तरह से, से मांग कर रहे हो रहे पुलिस से हमको सहयोग चाहिए पहले इंक्वायरी करें जो भी इंक्वायरी है जो भी कंप्लेंट है भले हम झूठे हैं तो हमारे नाम से एक केस बनाए नहीं तो सामने वाले के नाम से बनाए और उस दिन भी हमको पूरा पुलिस ने सहयोग दिया पेपर देख के बोला बहन आप सच्चे हो आप आकाशा ने स्वानंद मीडिया उलासनगर ताजा घड़ामोड़ स्वानंद न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा